जय श्री कृष्णा। कृष्णा? कृष्णा तो अन्ना का नाम है। अरे अन्ना जी आ गए। ऊपर फूल हजारी बटुक पाए गले मोती। जय श्री कृष्णा, जय श्री कृष्णा। वेलकम सर, वेलकम। धारवा करता बेटर लागे छे। झाड़ से बेटर लगता हूँ। ना ना, जैसे मैंने सोचा था उससे काफी अच्छे लगते हो। ओके। गुजराती आवड़े छे? थोड़ी थोड़ी आती है। वैसे पाप नहीं है। चल चल। पापा। पापा? सैंडी का भाई अन्ना हेतल का बाप है। तो सैंडी हेतल की बुआ? पप्पा, पप्पा कटे छे। बात नहीं करोगे? माफ नहीं करोगे? तुम्हारी फालकड़ी बच्चों कुड़ी। पक्का पप्पा, पक्का मारी दिक्कत। आरुष, ये मेरे पप्पा है। नमस्ते कृष्णा राव जी। कृष्णा राव? पाटुक पटेल? पप्पा? पाटुक पटेल? हाँ। पापा आप 17 तारीख को आने वाले थे ना? मुझसे रहा नहीं गया तो मैं चला आया दामाद जी। दामाद जी? पप्पा आ मारो पति નથી। अरे अभी तो तुमने अंदर कहा कि ये तुम्हारे पति हैं। आ तारो पति नहीं। ये मेरे पति नहीं है, पति परमेश्वर है। पति परमेश्वर है। इस नाचीज को फूल बहुत पसंद है। लीला। लीला, लीला बेन नमस्ते। बहन हो आपके दुश्मन। हमें तो सुलेखा बानू कहते हैं। इस बेदर्द दुनिया में मैं बिल्कुल अकेली हूँ और आप। रंडवा। ओके सुलेखा जी, बाय बाय। बाय बाय क्यों? पापा, सुलेखा जी जा रही है। अरे जाए हमारे दुश्मन। आपके वालिद आए हैं, इनका ख्याल रखने के लिए कोई तो होना चाहिए ना। आप एक काम कीजिए, आप हमारे साथ ही रहिए, इसे आपका घर ही समझिए। वो तो मैं समझती ही हूँ। मैं वही सोच रहा था कि आप अभी तक हकलाए क्यों नहीं। खैर छोड़िए, अंदर तो आइए ना। चलो। नहीं नहीं नहीं, पहले मैं मेरे नाते से मिलूंगा। नाते को बुलाओ। वो वॉक पे गया पापा। इतनी छोटी उम्र में वॉक करता है? आया है ना साथ में। तो आया को फोन लगाओ ने। और बोलो झूठ लगाओ। हेलो? आया? नहीं, कैंसिल हो गया। अब पता नहीं कब आ रहे हैं। आ गए मेरे पप्पा। ओह शिट! अरे नौकर साथे एम बात ना था। मना फोन आप देखो सही बात। ए आया, मेरी नाती को जल्दी लेके आओ। आया? क्या वो तेरे बाप का नाती है क्या? हाँ, अभी आई। जल्दी लेके आओ। ऐसे बात करते ले। क्या हुआ? पापा आ गए। पापा आ गए? लेकिन पापा तो 3 दिन बाद आ रहे थे। बच्चा मांग रहे। बच्चा अभी ऑर्गेनाइज करना पड़ेगा। बच्चा कहाँ से लाऊं? दामाजी, आ कौन छे? आपकी बेटी है वो? अरे बाजू वाली। वो अपनी लैंडलेडी। लैंडले आ तारू घर નથી? नहीं, मारो घर छे। मेरे घर है। तो फिर लैंडलेडी? पूरे लैंड में इनके जैसी कोई लेडी नहीं है। સાચી વાત છે। पापा पाए लागू पापा केम छो? જીતે રહો। દામાજી આદાબ। દામાજી આ કોણ છે? दामाद जी? ये घर में खाना बनाता है ये। रसोईया? लेकिन इतने अच्छे कपड़े? यहाँ सब कुक कैसे ही कपड़े पहनते हैं। इंग्लिश कुकर? हाँ,
कुकर कुकर दामाद जी ये क्यों हकला रहा है? हकलाते तो तुम हो ना। जब मालिक हकलाता तो नौकर भी हकलाता है, नो क्योंकि ये मेरी इज्जत करता है, नौकर। इसलिए ये भी हकलाता है। लेकिन तुम तो सिर्फ एक ही बार हकलाया अभी तक। है? खाने में क्या बनाया? हलवा खाओगे? आप खाओगे? नहीं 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 नहीं। ठीक है। मैं बेबी को लेकर आ। मरनाती आ गई। अभी तो मरनाती। मेरा नाती दो। कैसे आया ये? आया नाती दो। अभी दे। ये आया। मरो नाती। काला। आप ऐसे कैसे कह सकते हो पापा? काले गोरे का जमाना गया। मैं सावली हूँ, मम्मी सावली थी। अरे सांवली तो ठीक छे, पण आ तो डांबरનો ટુકડો છે। कुछ भी कर ले, झूठ बोले, मेरे घर को बचा ले। दामाद जी, ये कैसे हो गया? क्योंकि मेरी दादी अफ्रीका से है। अफ्रीकन? जी। ओ जावे ओजा हे ओ जावे ओजे हे अलुमा कलुआ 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 अलुमा कलुआ। ठीक है। बच्चे का नाम क्या है? राहुल। राजेश, रोहन। राज। अरे मारू राहुल राजेश रोहन राज। काला छे तो હું થયું દિલવાળા છે हम तेरे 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 चाहने वाले। अब बच्चे के साथ कब तक खेलते रहेंगे? हाँ, चलिए मैं आपको आपका बेडरूम दिखाती हूँ। आइए, क्या? बेबी को मुझे दीजिए। मजे वो मिठो छे। चल मारे गुलाब जामुन। मॉर्निंग। आया हो के मालिक की किस्सी ले रही हो? शर्म नहीं आती? इट्स नॉट फनी। ओके, आई एम जस्ट जोकिंग। दामाद जी ક્યાં છે મારો દામાદજી? तुमने कुछ बोला? ओ दामादजी તમે ક્યાં છો? તારો દામાદજી भी हो। सुबह सुबह पापा जी कहाँ जा रहे हैं? अपने दामाद को ढूंढने। और दामाद तो यहाँ है, ऊपर हेतल के साथ बॉब सोया हुआ है। चलो मेरी मदद करो ऊपर चढ़ने में। दामादजी बक्का ये बक्का। दामादजी जागी जाओ। दामाद अरे छोड़। ये गाड़वा उठ। पापा आले पापा पापा। What? दामादजी बक्का। दामादजी ये क्या कर रहे हो? हाँ, मैं पुशअप्स कर रहा हूँ, एक्सरसाइज। पुशअप एक्सरसाइज मैं भी करता हूँ। नहीं, आप नहीं कर सकते। अरे तुम मैंने जो तो करा। आप थक अरे जाओगे। मैंने जो तो करा भाई। बे त्रण चार पाँच छः सात आठ नौ तुझे जाओ ढाकी गयो भाई ढाकी गयो। देखो कर तू यहाँ क्या कर रहा है? मैं अरे जल्दी बोल। अंदर आ रहा था सुबह सुबह नाश्ते का ऑर्डर लेने के लिए। नाश्ते का ऑर्डर नंगा पूंगा। दामाजी जरा साइड में हो जाओ। नाश्ते में क्या खाऊं? और कुछ खाओगे सर? राहुल राजेश रोहन राज रो रहा है।
अरे निस्सगिनी। स्टेला आई एम रियली सॉरी, जस्ट लिसन टू मी प्लीज। पापा मेरे लेफ्ट राइट का कोऑर्डिनेशन का प्रॉब्लम है, इसलिए मैंने चपेट मार दिया अरे आपको। चलता है दामाद जी। स्टेला You? How could you? Said you were taking my baby for a drive and you kept him for this long? सूर्पनखा कौन से? ये राहुल राजेश रोहनराज की टीचर है, स्कूल में पढ़ाती है। You're so lucky that I'm taking him to play school. Otherwise, I would have called the police. It's bloody kidnapping. और नाइट किडनैपिंग पुलिस क्या चिल्ला रही है? दामाद जी! ओवरनाइट मतलब क्या होता है? ओवरनाइट मतलब होता है कि नाइट इज ओवर, यानी कि रात खत्म हो चुकी है। किडनैपिंग मतलब क्या होता है कि किड जो है वो नैपिंग कर रहा है, यानी कि बच्चा सो रहा है। और जो स्कूल की बात थी और पुलिस की बात थी, यानी कि बच्चा जो है स्कूल से निकल के बड़ा होके पुलिस बनेगा, ये वो टीचर कहना चाहती थी। दैट्स व्हाट शी वाज सेइंग। ऐसे बोलो ना। कुछ कैसी औरत है, अपने नाते को गले भी नहीं लगाने दिया। हाँ ये गलत है, दैट्स रॉन्ग। पूछना चाहिए टीचर को। अभी बच्चा चला गया, अभी टीचर भी चली गई, और अब आप कब जाओगे? हाँ? ऐसे कैसे जाएंगे? मैं मेरी बेटी से मिला, मेरे नाती से मिला, मेरे दामाजी से मिला। क्या मैं पहली बार लंदन आया हूँ? तुम लोग घुमाओगे नहीं मुझे? ऑफ कोर्स घुमाएंगे। कुकर हाथ पे लगा। वो मेरा भी राइट लेफ्ट का प्रॉब्लम है। बिफोर ये प्रॉब्लम आगे बढ़े, आप मेरा हाथ पकड़ लीजिए, मैं आपको लंदन घुमाता हूँ, आइए।